हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मंडे का दिन था और मंडे खराब ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो मॉर्निंग में मुझे ऑफिस से कॉल आई, मैं पहुंची ऑफिस। मेल के लिए था एक्चुअली में 15 मिनट का काम, बट यू नो कॉर्पोरेट लाइफ, कॉर्पोरेट मजदूर है भैया, घिस दिया उन्होंने 2 घंटे। फिर घर पहुंचकर हाथ पैर जोड़कर इन लोगों से विनती की, प्लीज यार ले चलो कोई वाटरफॉल। फिर हम निकल पड़े हमारे घर के सबसे नजदीक लोकेटेड बहेया वाटरफॉल्स, जिसको चुरनी वाटरफॉल्स भी कहा जाता है। तो ये हमारे लिए बहुत ही न्यू प्लेस था, एकदम जंगल वंगल के बीच होकर के हम फाइनली वहाँ पहुँच चुके थे। और भैया बहुत ही प्रिटी प्लेस था, ऐसा लग रहा था जैसे मेरा प्राइवेट वाटरफॉल हो, इतना खूबसूरत इतना खूबसूरत। बट सेफ नहीं था, अकेले मत चले जाना भैया, लोगों के साथ चलना, तभी इस जगह को अच्छे से एंजॉय कर सकते, क्योंकि एकदम जंगल के बीचों बीच।